गाइस ये जो साउंड आ रही है ये एक्चुअली स्टीयरिंग कॉन की आवाज़ है। और जब भी हम बाइक को ऑफ राइडिंग चलाते हैं या फिर गड्ढे में हमारी बाइक जाती है तो हमारे यहाँ से टक टक धड़ धड़ सी साउंड आती है। एक्चुअली ये जो साउंड है ये स्टीयरिंग कॉन की साउंड है। इससे हम आपको किस तरह सोल्व करें या वीडियो में दिखाएंगे। ठीक है, कुछ मैकेनिक क्या करते हैं इसे रिपेयर करने की वजह से इसे पूरा चेंज कर देते हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं होता है। ये पूरी तरह से ख़राब होने की वजह से ही इसे हम चेंज करना हमें पड़ता है। ठीक है, अदरवाइज ये रिपेयर भी हो जाती है। तो ये देखिए यहाँ से आपको महसूस कर रहा हूँ कि ये देखिए आपको दिखा रहा हूँ प्रैक्टिकली। यहाँ से आगे का सॉकेट पकड़ के मैं आपको हिला रहा हूँ। ये देखिए यहाँ से हिल रहा था, मतलब इसका जो इसमें बहुत सारा प्लेयर रखा है, इसी की वजह से हम जी ऑफ राइडिंग बाइक चलाते थे यहाँ से धड़ धड़ साउंड आते हैं। ठीक है, कंपनी ने यहाँ से एडजस्ट एक नट दे के रखा है और ऊपर वाला हमें एक दे के रखा है। ये फिटिंग का है, नीचे वाला एडजस्टर है। ठीक है, तो जब भी हमें इसे टाइट हमारी स्टीयरिंग होती है तभी इसे हमें खोलना पड़ता है, लेकिन हमारी टाइट स्टीयरिंग नहीं है, लूज स्टीयरिंग है। ठीक है, तो इसे हम खोलेंगे नहीं और नीचे वाले से ही हम टाइट कर देंगे, अपने आप ऊपर वाला ढीला हो जाएगा। ठीक है, तो करना क्या है, देखिए हमें एक हथौड़ा लेना है और एक इसी डिसमिस पुराने वाले ले लेना है। हम इसे टाइट करेंगे। ठीक है, क्लॉकवाइज हमें इसे टाइट करना है। देखिए इस तरह इसे हम ठोक ठोक कर टाइट करेंगे। जितना प्ले है इतना ही टाइट करना है, ज़्यादा प्ले करोगे तो बाइक का स्टीयरिंग जाम हो जाएगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग हमें टाइट कर देना है। ये मैंने टाइट कर दिया और जो ऊपर का नट है ये अपने आप ढीला हो गया। ये देखिए, क्योंकि नीचे वाला हम लोगों ने टाइट कर दिया, इसी की वजह से ये खुल गया। ठीक है, तो इससे हम फटाफट भी टाइट कर देते हैं और आपको दोबारा फिर से इसकी साउंड सुनाते हैं कि ये प्रॉब्लम सोल्व हो गया फिर नहीं। ये देखिए अब बिल्कुल भी इसमें पहले जैसी साउंड नहीं आ रही है, बिल्कुल अभी मूव नहीं हो रहा है, आगे पीछे नहीं हो रहा है। मतलब यहाँ से हमारी जो प्रॉब्लम एक छोटी सी सेटिंग से, छोटी सी ट्रिक से हम इस प्रॉब्लम को सोल्व कर दिया है। अब हमें इसमें बेस स्टीयरिंग कॉर्ड डालने की कोई भी आवश्यकता जरूर नहीं है। इसमें जो साउंड था वो कंप्लीट सोल्व हो गया है। हम ऊपर का जो नट है इसे हम टाइट कर देंगे इस तरह ठोक कर। ये काम हो गया हमारा। अब देखिए जब भी हम बाइक को इस तरह कुछ स्टीयरिंग का काम करते तो बाइक को इस तरह सीधा मेन स्टैंड पर रखकर हम बाइक को इस तरह चेक करना चाहिए, ताकि जो हमारा स्टीयरिंग है वो एक ही जगह पर रुकना नहीं चाहिए। ठीक है, इधर या दाएं या बाएं इसे मुड़ना ही चाहिए, तभी हमारा जो बैलेंसिंग होता है वो सही तरह से होता है। इस तरह दाएं या बाएं हमारा जो स्टीयरिंग है वो मुड़ना ही चाहिए। ठीक है, देखिए अभी इसमें जो साउंड थी वो ये कंप्लीट हो गई है सॉल्व। हम भी इसे बुश चेक कर रहे हैं, स्टीयरिंग के बुश भी इसके कंप्लीट है। स्टीयरिंग बुश होते हैं ना यहाँ से, जहाँ पे स्टीयरिंग हमारी फिटिंग होती है इसके। ये देखिए बुश भी अभी सही है, ज़्यादा इसमें प्लेन नहीं है।